एक गांव में एक तोता और एक मुर्गी रहते थे। तोता पेड़ों पर उड़ता, नए नए जगह देखता और लोगों से बातें करना सीखता। वहीं मुर्गी हमेशा जमीन पर रहती, दाने चुगती और दिन भर उसी आंगन में घूमती। एक दिन मुर्गी ने तोते से कहा, तुम्हें देखो, हर वक्त उड़ते रहते हो, थकते नहीं क्या? जरा मेरी तरह आराम से रहो, जमीन पर दाने खाओ। तोता मुस्कुराया और बोला, सही कह रही हो बहन, लेकिन अगर मैं उड़ूंगा नहीं तो आसमान का मजा कैसे लूंगा? जिंदगी में सिर्फ दाने खाने से पेट भरता है, लेकिन उड़ान भरने से मन भी खुश रहता है।